दोस्तों, आज मैं आपको अपने घर से एक जानवर दिखाता हूँ जो हमारे घर से लगभग आधा 1 किलोमीटर दूर है। वो देखिए दोस्तों, सामने दिख रहा है, बारहसिंगा है। या बारहसिंगा की ही नस्ल है ये। सींग का तो पता नहीं सींग है या नहीं है, पर है ये बारहसिंगा ही है। एक बैन गऊ कहते हैं इसको, बैन गऊ वो हो सकती है। देखिए वो सामने जा रहा है। हमारे इलाके में ऐसे बहुत जानवर हैं। वो झाड़ियों के पीछे जा रहा है।